अजीब है ना, जिससे हमें सच में प्यार होता है लड़ाइयाँ भी उसी से ज्यादा होती हैं। छोटी छोटी बातों पर चिढ़ना और उन्हें ब्लॉक करके फिर उन्हीं की डीपी चेक करना और ये दिखाना कि हमें फर्क नहीं पड़ता। पर सच तो ये है, सबसे ज्यादा फर्क उन्हीं की बातों का पड़ता है। हम लड़ते भी उन्हीं से हैं जो हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी होते हैं। ये लड़ाइयाँ नफरत नहीं होती, बल्कि उन्हें खो देने का डर होता है। और शायद यही वजह है कि जिससे हम सबसे ज्यादा लड़ते हैं, दिन के आखिर में सुकून भी उन्हीं के पास मिलता है। अगर तुम्हारे पास भी कोई ऐसा है जिससे तुम लड़ते बहुत हो पर बिना उसके रह नहीं पाते, तो ये उसे भेजो।